सरवानपुर जो कि इस्लाम चौक ऑरेंज टाउन पर वाक़ है, यहाँ की वाइट चिकन कढ़ाई बहुत ज़्यादा मशहूर है। आए आज की वीडियो में हम सीखते हैं कि यहाँ पे वाइट चिकन कढ़ाई किस तरह से बनाई जाती है। वीडियो को आखिर तक लाजमी देखना है क्योंकि यहाँ की रेसिपी आपको भी मालूम हो सके। सबसे पहले इसमें हमने लिया है कुकिंग ऑयल, चिकन लिया है 1/2 kg और इसमें सॉल्ट ऐड करना है 1 टेबल स्पून। और चिकन को करना है आपको डीप फ्राई। चिकन हमारा डीप फ्राई हो चुका है। इसमें से हम एक्सेस ऑयल को रिमूव कर लेंगे और फिर इसमें ऐड करेंगे अदरक लहसुन का पेस्ट। अदरक लहसुन का पेस्ट तकरीबन 2.5 से 3 टेबल स्पून। दही ऐड किया, योगर्ट। दही यानी योगर्ट लेना आपको 200 ग्राम और इसको बिल्कुल हल्की यानी धीमी आंच के ऊपर जो है आपको लो फ्लेम के ऊपर इसको आपको पकाना है। धीमी आंच पे पकी गई है। हरी मिर्च ऐड किया। गरम मसाला, जीरा, धनिया पाउडर, वाइट पेपर और खोपरा। अच्छा, यहाँ पर ये बताता चलूँ कि गरम मसाला जो लिया है वो 1/2 टेबल स्पून है, ज़ीरा पाउडर जो है वो 1 टीस्पून है और धनिया पाउडर जो है वो 1 टेबल स्पून है और वाइट पेपर सफ़ेद मिर्च जो कि 1/2 टेबल स्पून और खोपरन यानी कोकोनट पाउडर जो है वो 1/2 टेबल स्पून लिया। हल्की आंच पे क्रीम है इसमें। हो गया तैयार। ब्लैक पेपर, धनिया पत्ती, कोरिएंडर, अदरक,